सन्मान मूर्तीचं नाव मी घेणार नाही आपण काय करतो प्रत्येक जण आपले इथे उपस्थित कधी ना कधी तरी स्मशानभूमीमध्ये गेले असते गेलेच ना आपल्या कोणी नातेवाईकाच्या कार्यासाठी त्यांच्या दाह संस्कारासाठी आपण जेव्हा स्मशानभूमीमध्ये जातो तेव्हा परत आल्यावर ते लगेच अंघोळ करतो बरोबर स्वतःला शुद्ध करतो पण जरा विचार करा जे तिथे रोज राहून मृतांची सेवा करत असतात आपल्या प्रियजनांच्या आत्म्यांना शांती देण्याचा प्रयत्न करत असतात त्यांच्या कष्टाची त्यागाची किंमत मोजता येईल का शब्दांमध्ये पुढचे सन्मान मोदी आहे श्री मधुसूदन निरंजन पॉल मी टीमला विनंती करेन की आपल्या एवीच्या माध्यमातून त्यांचा कार्य परिचय करावा वो तो बोल के मतलब नहीं है जिंदगी है। पर तकलीफ तकलीफ। आज मैं खुश हूँ सुखी हूँ ये मेरा सबसे बड़ा मेहनत का फल। नमस्कार मैं मधुसूदन पाल घाटकोबर हिंदू शमशान भूमि स्टाफ में काम करता हूँ इधर ही रहता हूँ मैं घाटकुपर शमशान भूमि रूम नंबर थ्री इसके अंदर ही रहता हूँ क्वार्टर्स है हमारा मैं 2000 साल में आया था इधर जो काम मिला मैं सोचा कि मैं जो काम मिलेगा का मैं कर लेगा तो समसन में लकड़े में एक जगह खाली था लकड़े का गाड़ी आएगा गाड़ी खाली करने का में लकड़ा चूल्हा में लगाने का तो, तो मेरा मिल गया अभी तब क्या करने का आगे तो मेरा बहुत सपना तो बहुत था फिर काम करते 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 इधर सब लोगों से घटकोपन में जितने बड़े बड़े लोग है मेरे को प्यार करने लगा मैं उसको तो अच्छे से नहीं जिसकी वजह से मेरे को में रजिस्टर में नाम दे दिया जैसा मेरे मेरे को को बच्चे की तरह दिखाया और एक डॉक्टर उसने मेरे को रास्ता दिखाने के लिए अच्छा मार्ग बताया शायद ऐसा कोई लोग कम भी, भी, भी तो उन लोग की मैं जो उनको जो मैं आइकॉन समझ के जो फॉलो किया मैं हमको क्या करने का है तो वही हिसाब से फिर मैं इधर मेरे को अच्छा नौकरी मिल गया मेरे को उधर से समसन भूमि का रजिस्टर में नौकरी आया फिर मेरे को देखा मैं क्या करूँ समसन में एक छोटा बच्चा कब्रिस्तान है वो जगह ऐसा ही गंदगी जंगलों के पड़ेला था तो मेरा दिमाग को अगर कुछ हाँ सफाई करके एकदम कुछ ऐसा ऐसा कुछ करूँ जो समझ के लिए थोड़ा अच्छा रहेगा तो फिर मैं इधर थोड़ा बहुत इधर से जो भी हमको पैसा मिलता था वो पैसा से मैं थोड़ा झाड़ पर खरीद के फिर मेरे को तो कुछ ये भी है झाड़ पर पौधा करना तैयारी करना उसकी दवा खाद कैसा डालना पड़ता है ये मेरे को थोड़ा थोड़ा नॉलेज था तो मैं उसको मेरे हिसाब से कि मैं बोला चलो एक कोर्स करने से शायद मेरे को थोड़ा टाइम पास हो जाएगा तो ऐसा करते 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 आज मैं एक नर्सरी मेरा खुद का एक नर्सरी प्लांट बनाया मैं जिधर आठ आदमी काम करते हैं मेरे हाथ के नीचे मैं खुद एक कंपनी बनाया आज जो भी है सब सब लोगों का आशीर्वाद दुआ से जो मैं उनकी जो काम को मैं अपने अंदर दिल से लेके उनकी बात सुन के जो मैं रास्ते से चला आज ऊपर वाले की दुआ से मेरे को कोई चीज की नहीं है बाकी टाइम खाली मेरे काम के ऊपर ही फोकस मेरे सर पास सब कुछ है मेरे पास गाड़ी है घर है सबसे अच्छा कि मेरे को समझाने वाला बड़े बड़े अच्छा अच्छा लोग है जो हमको सिखाते समझाते इतना ही बोलना चाहता बाकी तो बहुत तकलीफ उठा है सर मैं और एक बात बोलना चाहता हूँ आज जो डॉक्टर साहब वैभव साहब ने जो मेरे को लाइक समझा मेरे को जो चुना बहुत आभागरी हो सर कभी भूलेगा नहीं सर आप लोग का आशीर्वाद तो मैं को मैं बहुत खुश हूँ जो इतनी बड़ा मेरे को इज्जत मिल रही सब लोगों के सामने मैं बहुत खुश हूँ सर आपण एका अशा व्यक्तीला सन्मानित करत आहोत ज्यांनी त्यांच्या आयुष्याचं एकमेव ध्येय माणूस हे पवित्र काम मानलं आहे गरिबीने त्यांना हरवलं नाही उलट त्यांच्या कष्टांनी मृतांच्या आत्म्यांना सन्मान मिळवून दिला आपल्यासारखे लोक आपल्या कार्याने मृत्यूलाही अर्थ देतात आणि जीवनदांनाही शांततेचा मार्ग दाखवतात स्मशानभूमी स्मशानभूमी ही खरेच समतेचं प्रतीक आहे जिथे मरणानंतर माणूस कोणत्याही भेदभावापासून मुक्त होत असतो येथे ना कोणी मोठा ना कोणी लहान ना कोणी उच्च ना कोणी नीच सर्व एक समान असतात या समतेच्या पवित्र भूमीतील कर्मचारी ते निस्वार्थ सेवा देऊन आपल्या समाजाला एक मौलिक संदेश देत असतात असेच एक कर्मचारी आहे मधुसूदन निरंजन पाल आपल्या या उत्तुंग कार्याची दखल घेऊन भारतीय हेतू संघ देवदेश प्रतिष्ठान छबी सहयोग फाउंडेशन आणि संविधान आपल्याला सजुना सन्मान दोन हजार चोवीस प्रदान करताना आम्हाला अत्यंत गर्व आणि सार्थ अभिमान वाटत आहे